हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। सो इस वीडियो में हम बात करेंगे आईफोन में आप रिंगटोन का वॉल्यूम कैसे इंक्रीज़ करेंगे। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। जैसे कि हम यहाँ पे कंट्रोल पैनल ओपन करेंगे, देखिए दो तरीके हम आपको बताएंगे, तीन तरीके यूजुअली यहाँ पे आप रिंगटोन का वॉल्यूम बढ़ाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट रहता है आपका, जैसे कि आप कंट्रोल पैनल पे जाते हैं तो यहाँ से आप लोग वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, ये आपका फर्स्ट तरीका हो गया। सेकंड तरीके में आप वॉल्यूम बटन का यूज़ करके भी रिंगटोन का वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हो गया आपका सेकंड तरीका। देन थर्ड आपको जाना है आपका आईफोन की सेटिंग्स में, देन आपको क्लिक करना होगा साउंड्स एंड हैप्टिक्स पे, और ऊपर में आप देख पा रहे होंगे रिंगटोन एंड अलर्ट्स। यहाँ से भी आप लोग साउंड को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तीन मेथड है जिससे आप लोग अपने आईफोन में रिंगटोन के वॉल्यूम को बढ़ा या फिर घटा सकते हैं। ओके, सो टॉपिक इज कवर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।